नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली है फ़नी साउंड कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ़नी साउंड डाउनलोड करने के लिए गूगल ओपन कर लेना होगा। गूगल ओपन करना यहाँ पर लिखना होगा माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट लिखने के बाद जो पहले वाली वेबसाइट आएगी यहीं पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड, बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। ये देखिए, मैं आपको जो सुना देती हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से इसका डाउनलोड MP3 दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर देंगे। उसके नीचे आएंगे तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे मिल जाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए, सुन सकते हैं आप। इस तरह से बहुत ही अच्छे अच्छे फनी साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। ये सुन सकते हैं आप फ्रेंड्स, देखिए ये इस तरह से बहुत सारे मिलेंगे आपको फनी साउंड इफेक्ट। और इसको डाउनलोड करने के लिए फ्रेंड्स, ये जो कॉमेडी लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए, कॉमेडी लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा और डाउनलोड MP3 यहाँ पे क्लिक कर देंगे। ऊपर देखिए फाइल डाउनलोड हो रही है, फाइल डाउनलोड हो गई है। इस तरह से फ़नी साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।